हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको आयुर्वेदिक एक्यूप्रेशर से सिंगल पॉइंट ट्रीटमेंट से बेल्चिंग विद चेस्ट एंड थ्रोट बर्निंग का ट्रीटमेंट बताने जा रही हूँ। मैं आयुर्वेदिक एक्यूप्रेशर उपचार प्रशिक्षक के हल्द्वानी नैनीताल डिस्ट्रिक्ट से बोल रही हूँ। जो लोग हल्द्वानी में रहते हैं वो लोग डायरेक्टली सेंटर विजिट कर सकते हैं, बाकी लोग ऑनलाइन कंसल्ट कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, जो हल्द्वानी से बाहर रहते हैं वो ऑनलाइन कंसल्टेंसी कर सकते हैं। अब बेल्चिंग विद चेस्ट बर्निंग और थ्रोट बर्निंग क्यों होती है? अब क्या होता है, कुछ लोगों के जो स्टमक में, जो डाइजेस्टिव सिस्टम में इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम हो चुकी होती है, एसिडिटी बन रही होती है, जिसकी वजह से अगर वो कुछ भी खाते हैं या पानी भी पीते हैं तो उनको इस डकार जब आती है तो वो इतनी जलन वाली आती है कि पूरा जो उनका चेस्ट एरिया है और जो गले का अंदर का एरिया है वो पूरा जला जला सा होने लगता है। जैसे ऐसा लगता है अंदर से मिर्च की डकार ऊपर को चढ़ गई है, इस तरह से महसूस होता है कि कुछ मिर्च जैसा लग रहा है, जलन वाला। ठीक है, वो इसमें गर्मी भी बहुत ज़्यादा होती है, जलन भी बहुत ज़्यादा होती है। अब होता है क्यों है, जिनकी बॉडी में ज़रूरत से ज़्यादा टॉक्सिन होते हैं, या फिर जिनके बॉडी में ज़रूरत से ज़्यादा एसिडिटी की प्रॉब्लम होती है, या फिर जिनकी बॉडी में ज़रूरत से ज़्यादा गैस्ट्रिक प्रॉब्लम होती है। क्योंकि क्या होता है, कुछ लोग बहुत तेज़ी से हड़बड़ाहट वाला खा रहे होते हैं, तेज़ी से खाते जाते आराम से उनको चबाने का काम नहीं करते हैं, या फिर खाने के साथ वो पानी पीते रहते हैं, तो ये भी गलत चीज़ है। या फिर ऐसा होता है कि वो लोगों को इतनी हाई डोजेस मेडिसिन की खाई होती है जिसकी वजह से बॉडी के अंदर यानी स्टमक में ज़रूरत से ज़्यादा जो वो केमिकल होता है बनने लगता है, जिसको दवाइयों के ज़रिए बनता है। क्योंकि वो क्या होता है कि जो गुड बैक्टीरिया को भी ख़त्म कर देता है, जिसकी वजह से गैस्ट्रिक इतनी तेज़ होती है, एसिडिटी इतनी तेज़ होती है कि पूरा जलन वाला हो जाता है। तो कभी कभी लोगों को ध्यान नहीं होता है, ये कॉन्स्टिपेशन की दवा खा रहे होते हैं तो उसके भी साइड इफेक्ट आता है। कभी कभी वो जो लोगों को कब्ज़ बना रहता है, कॉन्स्टिपेशन बना रहता है, तो वो लोग 2-3 दिन के बाद जैसे उनको फ्रेश नहीं, 3 दिन लग गए, 4 दिन लग गए, तो क्या होता है अचानक से कोई दवा लेते हैं सफाई होने के लिए आंतों की, और वो खा लेते हैं। उसका रिएक्शन बहुत तेज़ी से हो जाता है, लोगों को पता नहीं चलता है। या फिर जो गैस्ट्रिक की दवाइयाँ खाते हैं उसका भी रिएक्शन बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि जो कुछ मेडिसिन ऐसी होती हैं जिनमें बॉडी के अंदर केमिकल रिएक्शन ज़रूरत से ज़्यादा बनने लगता है, और लोग 1 डोज़ के बाद, 2 डोज़ के बाद, 3 डोज़ के बाद तो तब चलता है। मगर कभी कभी इतनी हाई डोजेस ले रहे होते हैं, रेगुलर बेसिस पे ले रहे होते हैं, तो जो अंदर का फंक्शनिंग होती है वो डैमेज होने लगती है। जो ऑर्गन के अंदर की एक फंक्शनिंग होती है जिसको कहते हैं फ्लेक्सिबिलिटी होती है, वो जो होता है वो बिगड़ चुका होता है। फिर क्या होता है, केमिकल रिएक्शन बनने लगता है, और इतना ज़्यादा होता है कि कुछ कभी कभी ऑर्गन्स इतने ज़्यादा इंडिकेट कर रहे होते हैं कि उनमें किस सिम्टम दिखाते रहता है कि देखो कोई प्रॉब्लम आ गई है इंटरनल बॉडी में। कभी कभी पेट दर्द होता है तो अल्ट्रासाउंड कराने के बाद पता चलता है, तो वो लोगों को यार बाइक से करा रहे हैं, ये करा रहे हैं, तब जाके पता चलता है। और कभी कभी ये चीज़ों का ध्यान नहीं जाता है, तो कभी ठंडा पानी पी लेते हैं, इस तरह से वो चीज़ें करते रहते हैं, कभी पुदीना हरा, कभी कुछ, इस तरह से वो करते रहते हैं, तब भी वो लापरवाही हो जाती है, फिर बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो आज मैं सिंगल पॉइंट ट्रीटमेंट से बताने जा रही हूँ ताकि आप लगा करके आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करा जा सके। बाकी अगर जो डिटेक्ट हुआ है तो देखिए उसके हिसाब से रिपोर्ट देख करके पॉइंट डिसाइड करे जाते हैं, तो वो पॉइंट अलग से ऐड ऑन करे जाएंगे। लगाने के लिए ज़रूरत होगी डॉक्टर टेप की, पेपर टेप की, किसी मेडिकल या सर्जिकल की शॉप से ले लीजिएगा। 1/2 इंची का टेप, स्किन फेल्ड टेप है, कोई और से टेप नहीं यूज़ करिएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। जिन्होंने कोर्स करा है उन्हें पता है कि आयुर्वेदिक एक्यूप्रेशर में यूज़ होती है बियोलमाइट। देखिएगा ये एक तरफ से वाइट होती है, एक तरफ से येलो होती है, टोन सीडर का काम करती है, प्लस माइनस एनर्जी होती है। नॉर्थ पोल साउथ पोल, ये बियोल मैग्नेट ह्यूमन बॉडी एक्यूप्रेशर पॉइंट को स्टिमुलेट करने के लिए, बैलेंस करने के लिए बनाई गई है। इसमें पावर उतनी दी गई है जो ह्यूमन बॉडी एक्यूप्रेशर पॉइंट को स्टिमुलेट कर सके या बैलेंस कर सके। अब जिन्होंने कोर्स नहीं करा या फिर जिनके पास मैग्नेट नहीं है, तो उनके लिए सॉल्यूशन ये है कि हर घर में मिल जाता है मेथी दाना। मेथी दाना फेनिग्रीक सीड कहलाता है, खाया जाता है, वही वाले दाने हैं फेनिग्रीक सीड्स, और इनका काम होता है प्रेशराइज करना। और फ़र्क इतना होता है कि डेली नए मेथी दाने लगाने होते हैं, और अगर दिन में लगाया गीला हो गया 2-3 बार तो इसको हटा दीजिए, फिर नया मेथी दाना लगा लीजिए। बियोल मैग्नेट के साथ ऐसा कुछ नहीं है, बियोल मैग्नेट आपकी लाइफ टाइम रीयूजेबल होती है, तो वो गीला होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस ध्यान रखना पड़ता है निकल के ना गिरे। पॉइंट जो मैं बताने जा रही हूँ TCM का बताने जा रही हूँ, जिन्होंने TCM पढ़ी है वो लोग तो समझ जाएंगे, बाकी लोग लोकेशन देख करके पॉइंट लगा लीजिएगा। TCM बियोल मैडन का चार्ट आपका ऑनलाइन गूगल सर्च करने पर इजीली मिल जाएगा। TCM बियोल मैडन के अकॉर्डिंग पॉइंट है, हाथों में आते हैं, बायलैटरल दोनों हाथों में, आगे पीछे कम ज़्यादा हो सकते हैं, डिजीज़ और कंडीशन के अकॉर्डिंग डिपेंड करता है। ठीक है, अभी तो मैं सिंगल पॉइंट ट्रीटमेंट बता करके आपको ये रिलीफ देने का पॉइंट बता दे रही हूँ ताकि आपकी बेल्चिंग रुक सके। ठीक है, जो डकारें बार बार आ रही है, बेल्चिंग का मतलब है डकारें आना।
अब पॉइंट पे कलर नहीं लगाइएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। जो भी पॉइंट लगेगा वो उस पर बियॉल मैग्नेट या फिर मेथी दाना, दोनों में से एक ही चीज़ रखिएगा। अब ये देखिए लोकेशन हमारी मिडिल फिंगर और रिंग फिंगर से सीधी एक मेरिडियन आती है रिस्ट के मिड तक। तो देखिए यहाँ पे ऐसी कोई स्टिक ले लीजिए या फिर पेंसिल ले लीजिए, उसकी नोक से ऐसे यहाँ से रखेंगे तो एक एक करके आगे बढ़ते हुए आएंगे तो देखिए ये पॉइंट पे खुद ब खुद रुकती है। तो ये देखिए 5th पॉइंट पे आकर रुक गई है। तो CV का 5th पॉइंट है, कंसेप्शनल वेसल का 5वां पॉइंट है CV 5। तो CV 5 पॉइंट आएगा और इसको करना है सीडेड। अगर बेल्चिंग विद बर्निंग इन थ्रोट एंड चेस्ट हो रहा है तो सीडेड करने का तरीका ये रहेगा कि बियॉल मैग्नेट पेपर टेप में से दिखना चाहिए येलो, ठीक है। स्किन पे जो टच होना है वो वाइट टच होना है। ये देखिएगा ये हो गया सीडेड, दिख रहा है येलो। अब इस हाथ में भी आप इसी तरह से लगा लीजिए। अब इस हाथ में मैंने इसलिए नहीं लगाया है, इस हाथ में मैं आपको मेथी दाने से अप्लाई करके दिखा रही हूँ, ठीक है। जिनके पास बियॉल मैग्नेट है वो लोग तो बियॉल मैग्नेट लगा लीजिए, जिनके पास मेथी दाना है वो मेथी दाना लगा लीजिए। मेथी दाना जब पहली बार लगाते तो इस तरह से एक एक पॉइंट को 5 बार प्रेशराइज करके छोड़ दीजिएगा। जब भी टाइम मिले इस पॉइंट को प्रेशराइज करिएगा। मेथी दाने वाले को बियॉल मैग्नेट को प्रेशराइज नहीं करा जाता, इस बात का ध्यान रखिएगा। 10 से 12 घंटे लगा के रखिए। कुछ दिन तो डेली लगाइए क्योंकि अगर आपकी बार बार इस तरह से प्रॉब्लम आती रहती है तो कम से कम तो इसको 15 से 20 दिन तो लगाने की ज़रूरत पड़ेगी। और कभी किसी को कभी कभार होती है तो तब उस हिसाब से देख लीजिए कितना रिक्वायर्ड होता है, क्योंकि हर किसी की बॉडी में अलग अलग टाइप का होता है कि किस तरह की प्रॉब्लम, और किसी को जल्दी ठीक हो जाती है, किसी को थोड़ा सा टाइम लग जाती है। तो डिपेंड करता है उनकी बॉडी के स्ट्रक्चर और कंडीशन के अकॉर्डिंग, ठीक है। अब इस वीडियो के साथ साथ शेयर करेगा, सब्सक्राइब करेगा, लाइक करेगा, ताकि लोगों को पता चल जाए आयुर्वेद के पीछे सभी तरह के डिजीज़ को ट्रीट कर देते हैं, क्योर कर देते हैं, कंट्रोल कर देते हैं, रूट कॉज को ठीक कर देते हैं। फ्यूचर में दोबारा प्रॉब्लम नहीं आती, बस लाइफ स्टाइल को रखना होता है। और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा, जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँगी तो आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिल जाएगा। लाइक करना ना भूलिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। थैंक यू, टेक केयर ऑफ योर हेल्थ। इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू वेरी मच। सी यू नेक्स्ट टाइम।